हाय फ्रेंड्स, अ वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ़ यू। सॉरी, सुबह से वीडियो नहीं बना पाई। कपड़ा अभी फैलाई, बाहर गई थी, अभी 4:45 हो गया है। शाम का डिनर बना रही हूँ। ये है नींबू, टमाटर और प्याज और मिर्चा का सैलड। इधर मैं बना रही हूँ अंडा करी आरव के लिए। आरव आज घर पे ही है, स्कूल नहीं गया, उसको अच्छा फील नहीं हो रहा था थोड़ा कल रात से। कल एनडीपी भी नहीं जा पाया था क्योंकि तबीयत ठीक नहीं है, तो मैंने उसको स्कूल भी नहीं भेजा। आज घर पे ही है। तो मैं थोड़ी देर के लिए मार्केट गई थी, थोड़ा सामान वामान मेरे को लाना था और मेरे को कुछ फ्रेंड से मिलना भी था। वो लोग इधर तक आया था तो मैं चली गई थी। वो घर पे था, उसको खाना पीना खिला के। दवाई मैंने दिया नहीं, मैं अभी बनाऊंगी अंडा करी। अंडा को मैंने नमक हल्दी लगा के फ्राई कर लिया और इधर मैं जीरा तेज़पत्ता मिर्चा तड़के में लगाया, फिर ऑनियन फ्राई करके मैंने आलू भी उसके साथ ही फ्राई कर लिया। अलग तेल मैं नहीं करी कुछ भी। और अभी जो मैं करूँगी, अभी मेरे को ये मसाला पूरा डालना है। मसाला में है लहसुन, जीरा, अदरक और ये है मेरे पास टमाटर। तो अभी पहले मैं सब्ज़ी को अच्छे से भून लूँगी। भून के मैं नमक हल्दी तो है, मसाला पे मैंने और कुछ नहीं डाला। मैं नॉर्मली यही मसाला, जो मैं मसाला पेस्ट करती हूँ उस मसाला से मैं खाना बनाती हूँ। मैं नॉर्मली ना वो क्या बोलते हैं पाउडर मसाला से खाना बहुत कम बनाती हूँ, मैं नहीं बनाती हूँ। हमेशा मैं मसाला पीस के ही बनाती हूँ। तो जीरा है और सुबह का मेरा सब काम हो गया था, लेकिन मैं आज वीडियो नहीं बना पाई। सिर्फ कपड़ा अभी फैलाई। आरव रूम के अंदर ही है इधर। ये है पूजा रूम, सब काम हो गया था। बस ये है कि बीच में मैं 1-1.5 घंटा 2 घंटा नहीं थी, आराम अकेले ही था। तो अभी मैं वापस आई, उसको थोड़ा भूख लगा था, कुछ बना के दो, कुछ बना के दिया। अभी मैं रात का डिनर पे ये अंडा करी बनाऊंगी। अंडा करी और चावल, गरम गरम चावल और अंडा करी। सिंपल सा डिनर मेनू, क्योंकि आज मैंने वो भी नहीं खाया, आज मैं चावल नहीं खाई, तो थोड़ा सा चावल ही खाऊंगी। रोटी तो मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है। तो यही है। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि आज दिखाने के लिए और कुछ नहीं है। 1 मिनट रुको, मैं पानी जब तक नहीं डालती हूँ तब तक आप लोगों को दिखा देती हूँ। बहुत टेस्टी बना। मसाला पीस के ना खाना बनाओ ना, उसका टेस्ट ना थोड़ा मतलब डिफरेंट होता है, और अगर पाउडर मसाला से बनाओ ना उसका टेस्ट डिफरेंट होता है। तो मेरे को हमेशा ही मसाला पीस के बनाना अच्छा लगता है। अभी मैं इसको थोड़ी देर ढक के रखूँगी, फिर अंडा उसमें डिप कर दूँगी तो बन जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। लव टू यू ऑल, बाय बाय।